ओह नो। वाह दोस्तों, देखो आज तो चीते की बारात जा रही है। चीता दूल्हा बना हुआ है। वाह। और ये इतने सारे जानवर भी इसकी बारात में जा रहे हैं। ये देखो। अरे बत्तख तो ट्रैक्टर चला रही है। वाह दोस्तों, ये देखो। वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। देखो चीता पीले रंग की गाड़ी पर जा रहा है। बहुत बढ़िया। और ये इधर बत्तख ट्रैक्टर चला रही है। सारे जानवर तो ट्रॉली में हैं, ये भी बारात में जा रहे हैं ना। बहुत बढ़िया। चलो बत्तख, तुम ट्रैक्टर ले चलो आगे को। इन सबको चीते की बारात में जाना है। चलो चलो। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो बत्तख, तुम ट्रैक्टर ले चलो। चलो चलो। ओ नो। अरे इधर तालाब है। बत्तख, आपको ठीक तरह से ट्रैक्टर चलाना चाहिए। तालाब में ट्रैक्टर गिर जाएगा, सारे बाराती तो डूब जाएंगे। बहुत आराम से चलाओ ट्रैक्टर आप। चलो। ओ नो। अरे ये कहाँ पर ले ट्रैक्टर चला रहे हो वहाँ बत्तख? ये तो एक पहिया पानी में चल रहा है। बहुत आराम से लेकर चलो। बहुत आराम से, बहुत आराम से। चलो चलो चलो। अरे अरे अरे। अरे इसका एक पहिया तो नीचे चल रहा है। ये तो पानी में जाने वाला है। बहुत आराम से लेके चलना होगा तुम्हें ट्रैक्टर। चलो चलो चलो। ओ नो। अरे ये क्या, ये तो एक पहिया ऊपर उठा हुआ है और ये ट्रैक्टर पलट जाएगा। ओ नो। अरे अरे अरे, ये तो ट्रैक्टर पलटने वाला है। ओ नो। अरे ये क्या हुआ, ये तो ट्रैक्टर पलट गया। अरे यहाँ पर तो सांप भी है। सांप तो सारे जानवरों को खा जाएगा। अरे बत्तख भी नीचे फंसी हुई है। ओ नो। अरे यहाँ पर सारे जानवर पलट गए हैं ना। ये तो नीचे पानी में जा गिरे हैं। बचाओ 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 हमें किसकी मदद बचाओ। लेनी होगी जल्दी जल्दी से, वरना ये सारे जानवर पानी में डूब जाएंगे। हमें किसी की मदद लेनी होगी। चलो अभी किसी की मदद लेकर आते हैं। चलो जेसीबी लेकर आते हैं। ये रही जेसीबी, पांडा भाइयों की जेसीबी। पांडा भाई, हमें आपकी जेसीबी चाहिए। हमारी बारात डूब रही है, सारे जानवर पानी में डूब रहे हैं। आप हमें अपनी जेसीबी दे दीजिए मदद करने के लिए। अरे हमारी जेसीबी तो खराब है, ये तो ठीक से काम भी नहीं करती है। आप दूसरी जेसीबी ले जाओ। अरे नहीं नहीं, आप हमें जेसीबी दे दीजिए। आप हमें जेसीबी दे दीजिए, वरना हमारे सारे बाराती डूब जाएंगे पानी में। अरे हमारी जेसीबी खराब है ना, आप ढोल वाले भाई साहब की जेसीबी ले जाइए, वो ठीक से काम करती है। ओह नो। अरे ये अब क्या होगा, ये तो जानवर डूब रहे हैं। ओह नो। चलो ढोल वाले भाई साहब से जेसीबी लेकर आते हैं। अरे ढोल वाले भैया, आप हमें अपनी जेसीबी दे दीजिए। ले जाओ ले जाओ। ठीक है, धन्यवाद। चलो जेसीबी। चलो हम जेसीबी को ले आए हैं। सबसे पहले हमें ट्रैक्टर को सीधा करना होगा। चलो कर दो जेसीबी सीधा ट्रैक्टर को। ठीक है, जेसीबी ने ट्रैक्टर को निकाल दिया है। अब हमें इन सारे जानवरों को बाहर निकालना होगा। ये तो काफ़ी गंदे हो चुके हैं। चलो जेसीबी, आप इनको जानवरों को बाहर निकाल दो। सबसे पहले मंकी को बाहर निकालते हैं। अरे ये तो काफ़ी गंदा हो चुका है, ये तो पहचाने में भी नहीं आ रहा है। जिराफ को लेकर आते हैं। अरे अभी तो बहुत सारे जानवर हैं इसमें। चलो जल्दी जल्दी करो। चलो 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 जेसीबी, जल्दी जल्दी करते रहो। सारे जानवरों को बाहर निकाल लो आप। चलो
चलो जल्दी जल्दी निकालो। बाबा रे बाबा, अरे ये तो बहुत नीचे धंसे हुए हैं। चलो निकल जाओ बाहर। ओह नो, कितना गंदा हो गया ये। अरे हमारी बत्तख के पास तो सांप है ना, चलो बत्तख को भी निकाल लेते हैं। वाह बहुत अच्छे, हमने सारे जानवरों को बाहर निकाल लिया है। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो अब इस सांप को मार देते हैं। सांप को मारो, सांप को मारो, ये हमें काट लेता। इस सांप के ऊपर मिट्टी डाल देते हैं। बहुत बढ़िया, हमने सांप को दबा दिया है। चलो हमें इस गंदे ट्रैक्टर को सबसे पहले धोना होगा। चलो सबसे पहले ट्रैक्टर को धो लेते हैं। वाह, हमने ट्रैक्टर को धो लिया है। देखो अब कितना नया ट्रैक्टर लग रहा है ये। देखा दोस्तों, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो अब इन सबको नहलाते हैं। ये तो काफ़ी गंदे हो चुके हैं। सबसे पहले बत्तख को नहलाते हैं। हमने बत्तख को नहला दिया है। चलो अब इन सब जानवरों को नहलाते हैं आराम आराम से। वाह शेर, वाह कितना नया लग रहा है ये। ये देखो बंदर। अरे ये गैंडा कितना गंदा है। ये तो सारा मिट्टी में हो रहा है। ये ज़्यादा कीचड़ में हो गया था। चलो उसको भी नहलाते हैं। वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अब भेड़िए की बारी आई। चलो भेड़िए। वाह बहुत बढ़िया। सारे जानवर नहा कर देखो कितने नए लग रहे हैं। अब इसकी बारी आई। वाह बहुत अच्छे। अरे ये क्या है? अरे ये तो हिरन है। हिरन की तो दोनों टांगे भी नहीं दिख रही हैं। चलो हिरन आप भी नहा लो। वाह बहुत बढ़िया। हिरन नहाकर देखो कितना अच्छा लग रहा है। अरे अभी भी तो 3 बाकी बचे हुए हैं। चलो इन 3 को भी नहलाते हैं। वाह देखो चीता। अरे गेंडा, गेंडा तो काफ़ी मिट्टी में लग रहा है। चलो गेंडे आप भी नहा लो। वाह हमने गेंडे को भी नहला दिया। ये देखो। अरे जिराफ तो अभी भी गंदा है। जिराफ को भी नहला लाते हैं। चलो वाह हमने इन सबको नहला दिया है। ये देखो हमने इन सारे जानवरों को नहला दिया है। कितने नए लग रहे हैं। वाह चलो अब आप बारात में चले जाओ आराम से।